A big hello to my YouTube family. Welcome to Diva Classes. This is Divya Vadvani, your English teacher. Today we'll be solving transformation of sentences for ICSC and ISC students. We have already done multiple parts of it, जिसमें हम लोग ने previous year के papers भी किए हैं. ये PDF I have already sent you on Telegram so that आप उसको solve कर सके in prior. And whatever be your score, do mention it in the comment box. बताना मुझे कि 20 में से आपको कितने marks मिले हैं. अगर पूरा sentence सही है तो 1 और अगर जरी सी भी mistake है तो straight 0. Okay. तो स्टार्टिंग विद द क्वेश्चन, द क्वेश्चन क्या कहता है, क्वेश्चन ये कहता है दैट यू हैव टू री राइट अ सेंटेंस अकॉर्डिंग टू द इंस्ट्रक्शंस दैट आर गिवन. आप चेंजेस उसमें कर सकते हो बट यू कैन नॉट चेंज द मीनिंग ऑफ द सेंटेंस. ओके, तो सबसे पहला सेंटेंस है द कॉन्टेस्ट वॉज नॉट डिफिकल्ट दैट एनी वन कुड हैव टेकन पार्ट. तो यू हैव टू स्टार्ट इट विद द कॉन्टेस्ट वॉज ईजी. तो इट विल बी स्टार्टिंग एज, यहाँ पर देखो समथिंग दैट इज नॉट डिफिकल्ट इज इजी. ठीक है, तो इट विल बी रिटन एज द कॉन्टेस्ट वॉज इजी, द कॉन्टेस्ट वॉज इजी इनफ फॉर एनी वन टू टेक पार्ट. The contest was easy enough for anyone to take part. Then the next question says the film was discontinued because of several protests. So it will be written as, it will start as in view. So it will be written as in view of क्यों, क्योंकि several protest थी. So in view of several protests, comma, the film was discontinued. Okay, full stop. Then next statement says this was the best drama I had ever enjoyed. So it will start as never. So it will be written as never. This was the best drama I had ever enjoyed. Never before. Ya isse pehle kabhi. Before is optional. Aap chaho to usko likh sakte ho, chaho to nahi bhi likho. Never before had I enjoyed a drama. Okay, this best drama hai, so it will be written as never before had I enjoyed a drama better than this. Then full stop. Then next one says that she said to us, let us go through the syllabus. So it has to start from she suggested. So it will be written as she suggested that we should. किसको उसने suggest किया, हम लोग को suggest किया ना, us. So she suggested us. So she suggested that we should go through the syllabus. Okay, then moving to the next one. He was unable to take up the post until early the following year. So you have to write it. ये already negative में, अब यहाँ पर negative को दूसरी जगह पर रख दिया है, not until कर दिया है. So it will be written, it will start as not until early the following year, not until early the following year, comma, he was able. यहां पर unable है तो यहां पर already एक जगह पर negative लिखा हुआ है. तो he was able to take up the post. Okay, then moving to the next one. Although Joe is tall, he is not strong. तो यहाँ पर उसी का ही comparison उसी से किया जा रहा है कि भले वो tall है वो strong नहीं है. तो it will be written as tall as he is. Tall as he is, Joe is not strong.
ओके देन मूविंग टू द नेक्स्ट वन द जज सेड दैट ही वाज इनोसेंट. जज ने किसी को बोला कि वो इनोसेंट है. तो इट विल स्टार्ट, यू हैव टू यूज द एब्स्ट्रैक्ट नाउन इनोसेंस. तो इट विल बी रिटन एज द जज डिक्लेयर्ड, उसने बताया, डिक्लेयर्ड हिज इनोसेंस. हिज इनोसेंस मतलब वो दूसरा इंसान की इनोसेंस, ठीक है, ब्रैकेट में अदर पर्सन करके भी लिख सकते हो, सो एज टू मतलब इन्फॉर्म किया, ठीक है, आपको सेंटेंस समझ में आ गया है. फिर द नेक्स्ट सेंटेंस सेज द टीम कंसिस्टेड ऑफ 10 सिंगर्स एंड अ म्यूजिक टीचर. तो उसकी जगह पर यू हैव टू राइट इट एज कंप्राइज. तो इट विल बी रिटन एज द टीम कंप्राइज ऑफ 10 सिंगर्स एंड अ म्यूजिक टीचर, फुल स्टॉप. ओके मूविंग टू द नेक्स्ट वन. यू नो सॉरी यू नेवर नो वेयर यू आर विद पीपल लाइक दैट डू यू. तो यहां पर वी हैव टू स्टार्ट फ्रॉम वन. ये जो है ये क्वेश्चन टैग्स का पार्ट होता है. आई विल एक्सप्लेन यू राइट नाउ. पहले लिखा हुआ है वन, यू हैव टू स्टार्ट इट फ्रॉम यहां पर, इसी की जगह पर यहां पर लिखा हुआ है वन नेवर नोज, या नो कर सकते हो, वन नेवर नोज, वन नेवर नो वेयर ही ओब्लिक शी, उसी की बात हो रही है, वेयर ही और शी इज विद पीपल लाइक दैट. ओके कॉमा डज ही ओब्लिक शी. पहली चीज की ही ओब्लिक शी की जगह पर आप कोई भी यूज कर सकते हो, यू कैन यूज ही, यू कैन यूज शी. दूसरी चीज की वेन एवर अ क्वेश्चन टैग इज गिवन, अगर समझो कि एक सेंटेंस जो है वो नेगेटिव में है, ठीक है, सेंटेंस अगर नेगेटिव में है उसका क्वेश्चन टैग हमेशा पॉजिटिव होगा. और अगर सेंटेंस पॉजिटिव में, सपोज करो यहां पर लिखा होता यू नो वेयर यू आर विद पीपल लाइक दैट डोंट यू, तब उस चीज नेगेटिव में चली जाती है. सिंस इट इज नेगेटिव सेंटेंस तो हम उसके साथ एक पॉजिटिव क्वेश्चन टैग को यूज करेंगे. देन कम्स शी इज इंटरेस्ट, शी इज नॉट इंटरेस्टेड इन म्यूजिक और आर्ट. तो इट विल बी रिटन एज शी इज नीदर इंटरेस्टेड इन म्यूजिक नॉर आर्ट. ओके देन नेक्स्ट वन बोथ द सन्स नेवर हेल्प हर इन द मॉर्निंग. तो इट विल बी रिटन एज नीदर ऑफ नीदर ऑफ द सन हेल्प हर इन द मॉर्निंग. ओके देन नेक्स्ट वन शी कैन ओनली गो फॉर पिकनिक इफ शी गेट्स बेटर. तो यहां पर यू हैव टू राइट इट हैज टू स्टार्ट, मतलब ये जो इफ है यहां पर उसको अनलेस के जैसे यूज कर दिया गया है. तो इट विल स्टार्ट एज अनलेस शी गेट्स, सेम टेंस हम लोग यूज करेंगे यहां पर, अनलेस शी गेट्स बेटर शी कैन नॉट, वो नहीं जा सकती है, शी कैन नॉट गो फॉर पिकनिक. ओके मूविंग टू द नेक्स्ट वन पॉवर्टी डज नॉट एम्बैरस द फैमिली. तो इट हैज टू स्टार्ट फ्रॉम फैमिली. ये आपका एक्टिव पैसिव वॉइस का पार्ट है. एक्टिव पैसिव डायरेक्ट इनडायरेक्ट वी हैव ऑलरेडी डन, आप ग्रामर की प्लेलिस्ट में उसको चेक कर सकते हैं. फ्रेजल वर्ब्स प्रेपोजिशंस भी हम लोग ने उसी में ही किए हैं. Poverty does not embarrass the family. So it will start as the family. अब ये present tense में है, does लगा हुआ है, ठीक है. So it will be written as the family is not embarrassed. By whom? Embarrassed, double S लगेगा. Embarrassed by poverty. Okay, then next one says, If you don't come out, we will break open the door. किसने कहा? Police ने threaten किया. So it will start as the police threatened them that
यहाँ पर हम लोग फिर से वही स्टेटमेंट को लिखेंगे, वी हैव टू राइट द स्टेटमेंट. ये नहीं कि दैट तक दिया हुआ तो हम उसके आगे शुरू कर देंगे. नो, द पुलिस थ्रेटेंड थ्रेटेंड देम दैट इफ यू डोंट, तो दैट इफ दे यू है ना, तो यहां पर इफ ही दे नहीं होगा, इफ ही वेट, अच्छा देम की बात हो रही है, मतलब जिनको वो थ्रेटन कर रहे हैं वो मल्टीपल लोग हैं, तो इट विल बी करेक्ट, इट विल बी रिटन एज द पुलिस थ्रेटेंड देम दैट इफ दे, पास्ट टेंस डोंट कम आउट, तो इफ दे डिंट या डिड नॉट कम आउट, वी विल, हु विल, दे विल, दे वुड ब्रेक ओपन द डोर. ओके, मूविंग टू द नेक्स्ट वन, ओनली माई अंकल न्यू द सीक्रेट, so it has to start from no one, so it will be written as no one except whom, except my uncle, no one except my uncle knew the secret. Then next one, come what may, we will have the match tomorrow, so it has to start from whatever, so it will be written as whatever may come, कुछ भी हो जाए, कुछ भी आ जाए, हम लोग को सुबह क्रिकेट खेलने जाना है, संडे को बॉयज को सुबह क्रिकेट खेलने जाना है, that I know, whatever may come, we will have the match tomorrow. Okay, then next one, there was a lot of furniture in the room, room में बहुत सारा furniture था, तो it has to start from room, so it will be written as the room was filled with, ठीक है, the room was filled with a lot, a है तो a ही लगेगा यहाँ पर, a lot of furniture. I will send you this PDF of solution in on Telegram, you can join us there. इसके बाद हम कभी भी अगर कोई आपसे ये वाले क्वेश्चंस करवाएंगे ऑफ ग्रामर, तो डेफिनेटली हम उसको एक दिन पहले या दो दिन पहले वो आपको सेंड कर देंगे ऑन टेलीग्राम. प्लीज डू जॉइन मी देयर, चेक एटलीस्ट दो दो दिन में उसको चेक कर लिया करो कि इज देयर एनी सॉर्ट ऑफ पीडीएफ दैट यू हैव टू सॉल्व इट, और उसके बाद व्हेनेवर ये जो सॉल्यूशन है एटलीस्ट आपको ये पता रहेगा कि आपने व्हेनेवर यू हैव डन मिस्टेक्स, ओनली जस्ट वॉचिंग द वीडियो वोंट गिव यू एनी सॉर्ट ऑफ बेनिफिट. सेम इज विद लिटरेचर एज वेल, हम चाहे जितना आपको पढ़ा ले, अंटिल यू ओपन योर बुक रीड इट बाय योर सेल्फ, तब तक वो चीजें आपको नहीं समझ में आएंगी. तो प्लीज मेक एन एफर्ट बाय योर ओन सेल्फ ऑल्सो, ठीक है, दिस इज अ सजेशन नॉट फ्रॉम अ यूट्यूबर, इट इज अ सजेशन फ्रॉम अ टीचर टू यू ऑल, कि अपनी तरफ से एटलीस्ट अगर आपने स्टोरी समझ ली है वेल एंड गुड, उसके बाद उसको खुद से रीड किया करो सो दैट आपको खुद से वो चीज समझ में आए, देन यू कैन मेंशन योर क्वेरीज एज वेल. देन ऑल्दो ही वॉज सिलेक्टेड फॉर द पोस्ट ही डिड नॉट ज्वाइन द ऑफिस, डिस्पाइट के साथ हम लोग ऑफ का यूज नहीं करते, इंस्पाइट के साथ ऑफ का यूज करते हैं, तो इट विल बी रिटन, ऑल्दो नहीं, इट विल बी रिटन एज डिस्पाइट बींग सिलेक्टेड, डिस्पाइट बींग सिलेक्टेड फॉर द पोस्ट, ठीक है, ही डिड नॉट ज्वाइन द ऑफिस, हाफ ऑफ द सेंटेंस तो वही रहता है, थोड़े बहुत जो चेंजेस होते हैं वो आपको इसमें करने होते हैं. देन नेक्स्ट वन सेज आई हैव नेवर प्लेड टेनिस फॉर टू, आई हैव प्लेड टेनिस फॉर टू इयर्स, सो हैव विल चेंज इनटू हैड, जब आप पास्ट टेंस में उसको कर रहे हो तो इट विल बी रिटन एज ही सेड दैट आई हैव प्लेड टेनिस फॉर टू इयर्स, ही सेड दैट ही हैड प्लेड टेनिस फॉर हाउ मेनी इयर्स, फॉर टू इयर्स. देन मूविंग टूवर्ड्स द नेक्स्ट, द लास्ट वन सेज वी शैल गो ऑन अ हॉलीडे, ही सेड टू मी,
उसने मुझे बताया। अब मैंने टोल्ड कब लगता है, टोल्ड तब लगता है जब स्पीकर एज वेल एज द लिसनर दोनों को, दोनों के ही बारे में दिया गया, ऊपर वाले सेंटेंस में नहीं दिया गया था। ठीक है, दिस यू कैन सी, उसको ये किससे कह रहा है वो किसी को नहीं पता है, बट सेकेंड में दिया हुआ है कि वो किससे कह रहा है। तो व्हेनेवर द लिसनर द पर्सन इज गिवन जिसे वो कह रहा है, तब हम लोग टोल्ड का यूज करते हैं। तो इट विल स्टार्ट एज ही टोल्ड मी दैट, व्हाट ही टोल्ड, वी शैल गो ऑन अ हॉलीडे टुमारो। तो हम लोग, उसने हमको बताया कि हम लोग हॉलीडे पे जाएंगे टुमारो। ही टोल्ड मी दैट वी शैल गो ऑन अ हॉलीडे टुमारो, दैट वी, क्योंकि यहाँ पर हमसे कह रहा है कि हम लोग जाएंगे। तो आई एम ऑल्सो इन्वॉल्व इन दैट, ही टोल्ड मी दैट वी वुड गो ऑन अ हॉलीडे। ओके, बस इतना ही है, टुमारो कुछ नहीं है। तो ही टोल्ड मी दैट वी वुड गो ऑन अ हॉलीडे, हम लोग जाएंगे हॉलीडे पे। मुझसे कह रहा है कि हम लोग जाएंगे, मतलब ऑब्वियसली वी आर इन्वॉल्व। अगर वो सिर्फ कहता कि ही टोल्ड, उसने ही सेड दैट वी विल गो ऑन अ हॉलीडे, मतलब वो लोग जाएंगे, तब वहां पर वो चीज दे में ट्रांसफॉर्म हो जाती। दीज वर द 20 क्वेश्चंस। आई होप यू ऑल हैव अंडरस्टूड। If something is there, some sort of query is there, you can mention it in the comment box. If you have liked the video, if you feel like कि ये आपके जो भी juniors होंगे, ICSE के students भी होंगे, या class 9, अगर आप 10th में हो तो आपके juniors होंगे, 11th में हो तो juniors होंगे, या फिर 12th से जो नीचे 9, 10th, 11th के होंगे, तो you can please, if you feel like it would be helpful to them too, to please share the video with them. Do subscribe to my channel for further videos. Keep preparing for your exams. Best wishes. Thank you.